अगर आपके पास रियलमी P4 सीरीज का कोई सा भी फ़ोन है तो उसके अंदर नॉइज़ कैंसलेशन कैसे सेट कर सकते हैं या फिर नॉइज़ रिड्यूसन आप अपने फ़ोन में कैसे लगा सकते हो। इससे क्या होता है कि जब भी आप किसी से कॉल पे बात कर रहे होते हो और बैकग्राउंड में काफ़ी शोर शराबा होता है तो वो शोर शराबा को बंद करके आपको सिर्फ आपकी आवाज़ सामने वालों को ट्रांसफ़र करके यानी कि शोर शराबा सामने वाले को सुनाई नहीं देगा। अब आपको करना कैसे है, जाना है आपको डायलर पे, थ्री लाइन पे टैप करना है और सेटिंग पे चले जाना है। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाता है एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन, इस पर आपको टैप करना है। तो यहाँ पे आपको हेयरिंग एड्स का ऑप्शन आएगा, दूसरा आएगा नॉइज़ कैंसलेशन। अगर आपका ये ऑफ होगा तो इसको जाके आप ऑन कर लेंगे तो ये सेटिंग आपके फ़ोन में ऑन हो जाएगी, जिसकी वजह से आपका क्लियर काफ़ी वॉइस सामने वाले के पास जाएगी, जिसकी वजह से आप अच्छे से बात कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में इसकी प्रॉब्लम को फिक्स कर लेंगे। बाकी अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।